बंदा जो है बड़ी मेहनत से जो है गाड़ी को साफ कर रहा है। ओए बंद कर इसको। ये आपने फाड़ा है, ये आपने फाड़ा है। जा रहा था, ये पीछे से जो है बाइक वाला आया रक्षे। वालेकुम। सो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। पहले तो आप लोगों से माज़रत करता हूं क्योंकि इतने दिन हो गए मैंने व्लॉग्स नहीं डाला, 4 मंथ्स हो गए मैंने वीडियोस नहीं डाली। तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि अभी वीडियोस हैं हमारी डेली बेसिस पे, इंशाल्लाह वीडियोस आएंगी। और थोड़ा सा ख़राब है तो इग्नोर कीजिएगा क्योंकि अभी अभी मैंने सेहरी की है। तो अभी टाइम हो रहा है 4:49 ऐसे कुछ है। तो सेहरी ख़त्म होने वाली है। तो जैसे ही सेहरी इंशाल्लाह अजान होगी, नमाज़ पढ़ेंगे, नमाज़ पढ़ के फिर सोएंगे। तो फिर सुबह आपसे मिलते हैं। सोया था, अभी टाइम हो रहा है तकरीबन 1 बज रहे हैं। तो ये बंदा मुझे उठाने के लिए आया, कह रहा है कि उठो नमाज़ पढ़ो। तो भाई अभी उठते हैं। तो फाइनली गाइस अभी हम लोग उठे हैं। उठने के बाद अभी अल्हम्दुलिल्लाह नमाज़ पढ़ी है। नमाज़ पढ़ने के बाद अभी हम लोग जा रहे हैं अपनी दाढ़ी बनवाने, क्योंकि दाढ़ी जो है बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है। सामी भाई द ग्रेट, कैसे हैं भाई? खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताओ, खैरियत से? हाँ यार। तो भाई ये हमारे समी भाई हैं, देख सकते हैं आप लोग। ये माशाल्लाह इनकी शॉप है। अक्सर मैं इन्हीं के पास ही आता हूँ। मैं दाढ़ी बनवा के सो गया था। सोने के बाद जब उठा तो टाइम हो रहा था 5:30 बजे थे। तो फिर मैंने नमाज़ पढ़ी। नमाज़ पढ़ने के बाद अभी मैं आया हूँ सर्विस करवाने बाइक। तो बाइक मेरी जो है ना बिल्कुल गंदी हो गई थी। तो अभी सर्विस करवाते हैं, फिर जाते हैं इफ्तारी करते हैं। इफ्तारी करने के बाद फिर जो है कहीं बाहर का प्लान है, तो वहाँ चल के आपको बताएंगे। बंदा जो है बड़ी मेहनत से जो है गाड़ी को साफ कर रहा है। तो ये हमारी बाइक है भाई, इसकी खस्ता हालत हो गई थी। ये बच्चों ने जो है ना सीट का बेड़ा गर्क कर दिया है। ये देख सकते हैं, यहाँ से जो है सीट फट गई है। बच्चों ने बाहर गली में खड़ी थी। हाँ भाई, ये इसको जानते हो आप? इस बंदे को जानते हो? मेरे ब्लॉग देखे आपने? अरे यार, इसको नहीं जानते हो तो फिर किसी को नहीं जानते हो भाई आप? भाई ये उमर साहब हैं। कैसे उमर साहब? यार उमर क्यों? हम उमर ही बुलाएंगे ना यार। हम तो शुरू से उमर ही बुला रहे, तो अभी भी उमर ही बुलाएंगे यार। मेरा यूट्यूब चैनल आप सर्च भाई लगेगा पता। क्या हुआ? व्यूज कितने आते हैं? 30-40 ये रोजे के 10 मिनट पहले ये हाल है। तैयार हो गई? होने वाली है यार। ये आपने फाड़ा है, ये आपने फाड़ा है हैं? यार नहीं करो यार, ऐसे तो नहीं करो। मैं धुलवाने आया था, आपने पूरा फाड़ दिया इसको। देखो यार, बाइक का इसने जो है ना मेरा ये कपड़ा फाड़ दिया है। अभी इसकी जो है सर्विस के पैसे हैं वो तो मैं नहीं दूंगा इसको। नहीं हो रही, नहीं हो रही है, सर्विस की है यार वो पानी इसके अंदर पानी चला जाता है ना अंदर। तो फ्लग पे थोड़ा सा पेट्रोल मार के किक मारेंगे, इंशाल्लाह एक ही फुट में स्टार्ट हो जाएगा। हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। बंद हो गई। तो तू ये जल्दी में नहीं मारा करना, प्यार प्यार से बताया करना। प्यार प्यार ये देख, अब ये है ना, पैर बांधा हो गया। ये पिस्टल है, क्या चीज है?
इधर बाइक बाइक पे नहीं मार, बाइक पे 1 2 3 गो। बंद कर इसको, बंद कर यार। ये क्या है, इतना प्रेशर जा रहा था यार इसका। तो के लिए जा रहे थे तो हमारी बाइक जो है ना वो ख़राब हो गई है। वो धुलवाई थी, सर्विस करने की वजह से जो है ना इसके अंदर पानी चला गया। तो ये भाई अभी जो है मैकेनिक साहब ये खोल रहे हैं, इसको बनाते हैं। अभी देखते हैं क्या प्रोसीजर है इसका। यार इसका नट जो है ना वो घसा हुआ है मेरे ख्याल से। घसा हुआ को भी खोल सकते हैं। खोल सकते हो फिर भी? ये भाई बोल रहा है घसा हुआ भी हो ना फिर भी खोल सकते हैं हम लोग। पूरा घसा हुआ है ये नट जो है ना बीच में, ये घसा हुआ है। वो आपकी बाइक है, कहाँ निकल आई है? वो बच्चा खड़ा हुआ था, उसने सर्विस की है, उसको चाहिए था यार ज़रा एहतियात से, उसने तो अंदर ही पानी जो है ना छोड़ दिया। ये भाई मैकेनिक इंशाल्लाह सेट कर देंगे इसको। ये भाई ने पूरा कारपेटर ही निकाल दिया इसके अंदर। ये भाई भी परेशान है, बोला दो कैमरे मेरे ऊपर ही है सामने, मैं क्या करूं। ये रंग भी बहुत ज़्यादा है यार इसके अंदर। तो ये है भाई हालात हमारे पेट्रोल के। पेट्रोल में होता है। हम लोग को पहुँचे हैं बिलावल हाउस पे। बिलावल हाउस पे हम लोग चाय पी रहे हैं, तो चाय पीते हैं और आपको भी दिखाते हैं। माहौल चेक करें भाई। उमर भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। यार मैं आपसे एक चीज़ कहना चाह रहा हूँ कि अक्सर मैंने ऐसा देखा है कि मैं जब आपके साथ बैठता हूँ ना तो आपका नाम मैं उमर क्यों बोलता हूँ यार, मुझे समझ में नहीं। एक दोस्त है उमर, और मैं उमर। वो बहुत तो, याद आते हैं हम लोग। हाँ, वो अभी हमसे बिछड़ नहीं गया, खैर है इधर ही है। वो गया गांव, उसका ट्रांसफर हो गया। असल में वो जॉब करता है। बिल्कुल। वो चला गया अपने गांव और वहाँ पर वो काफ़ी अरसा हो गया, तो वो हमें याद आता रहता है, तो इसीलिए उसका नाम जो है ना हमारी ज़बान पे आता रहता है, इसीलिए ये वजह। तो अभी हम बोलते हैं चाय पीनी है ना यार, चाय तो मस्ट है। कट है ना यार, कट ही चलेगा। सहरी इफ्तारी के बाद तो बंदा ऐसे भी जो है ना थोड़ी सी चाय पीता है। वैसे चाय का मैं इतना शौकीन नहीं हूँ, फिर भी उमेर भाई ने बोला था कि भाई इनवाइट किया थोड़ा सा इनवाइट किया था, इन्होंने कहा था तो चलते हैं थोड़ा सा बाहर बैठते भी हैं। बहुत मेहरबानी सर, भाई इन्होंने आवाज देते हैं भाई। आ गई है चाय। देखो भाई यहाँ की चाय जो है ना बड़ी मज़े की। उमेर भाई बता रहे थे कि यहाँ के एक दफ़ा चाय पिए हो आप, तो चाय का शौकीन तो हूँ नहीं मैं, तो चाय पी रहे हैं भाई। माशाल्लाह चाय तो ज़बरदस्त है। पी के चेक करते हैं कि कैसा टेस्ट है इसका। यार ये चाय चीनी कम है इसकी। चीनी कम है ना? हाँ, मैं भी बोलने वाला था। बोला था आपने? नहीं, मैंने तो नहीं बोला। चीनी कम है लेकिन चाय अच्छी है। चाय तो चाय होती है ना। फिर लोगों ने चाय पी ली है, चाय बहुत मज़ेदार थी। तो उमेर भाई ने हमें चाय पे इनवाइट किया था। उमेर भाई थैंक यू, आपने हमें चाय पिलाई। आप रोज़ आएँ, हम चाय पिलाएं, मज़ा आ जाएगा। थैंक यू भाई, ये आपका प्यार है, मोहब्बत है। तो उम्मीद है कि ये व्लॉग आप लोगों को भी पसंद आया होगा। तो अगर आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तब तक के लिए दें इजाज़त हमें। तो अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।